إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ حاضرین مجلس، خواتین ملت، ابھی آپ نے دو جامع خطابات سماعت فرمائے، اس کے بعد مجھ سے بھی آپ سے خطاب کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ میری آج کی یہ تقریر سمجھیے، ذرا ساری دینی باتیں ہی ہوں گی لیکن ذرا کچھ عجیب و غریب باتیں ہوں گی جو آپ سنیں کم ہوں گے یا سنے نہیں ہوں گے۔ اس سلسلے میں چند باتیں میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں۔ ایک بات تو ہماری نمازوں کی اصلاح، ایک ٹاپک یہ ہوا۔ دوسرا ٹاپک سمجھیے ہماری غذاؤں کی اصلاح، کھانے پینے کی اصلاح، اور تیسرا ٹاپک سمجھیے میاں بیوی کی اصلاح۔ یہ تین باتیں مختصر طور پر بولنے کی کوشش کروں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے تم نے دیکھا ہے اسی طرح تم بھی نماز پڑھو۔ لہذا نماز کی اصلاح بہت زیادہ ضروری ہے۔ ہم نماز تو پڑھتے ہیں لیکن سنت کے مطابق کتنی چیزیں کرتے ہیں اس کو دیکھنا چاہیے۔ سنت کے مطابق ہم نے کیا اس کا ثواب ملے گا، سنت کے خلاف کیا تو کبھی نماز نہیں ہوگی، کبھی نماز ہو بھی گئے تو ثواب نہیں ملے گا۔ لہٰذا شروع سے آخر تک چند باتیں نماز کی اچھی طرح یاد رکھ لیجئے۔ آدمی یا تو نماز پڑھتا اکیلے، سنت پڑھتا ہے، نفل پڑھتا ہے، یا ایک صاحب کبھی جماعت چھوٹ گئی تو اکیلے نماز پڑھتا ہے اور امام کے پیچھے نماز پڑھتا ہے۔ دو صورتیں ہوتی ہیں، ایک جماعت کے ساتھ، ایک انفرادی نماز۔ دونوں میں کچھ چیزیں مشترک ہیں، ان کو ہم بتانا چاہتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے، صاحب اکرام بتاتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کرتے تھے تو اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے تھے۔ کہاں تک اٹھاتے تھے؟ کندھوں تک اٹھاتے تھے، لولکی تک اٹھاتے تھے، کان تک اٹھاتے تھے۔ تین روایتیں، اتنا یہ سوائے ایسے نہیں ہے کہ صرف پیٹ تک اٹھاتے تھے، سینہ تک اٹھاتے تھے، کمر تک اٹھاتے تھے، ایسے تو نہیں نا۔ آج کتنے لوگ ہیں نماز شروع کرتے ایسے، ارے یہ کون سا اسراف العیدین ہوا بھائی، یہ تو بدعت ہوئی نا، اس کا عذاب ہوگا نا، لوگوں کو دیکھتا ہوں میں، اٹھانا چاہیے یہاں تک نا، نہیں اٹھاتے، یہاں تک اٹھائیے، یہاں تک اٹھائیے، ایسے کیجیے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تینوں چیزیں ایک ساتھ ہیں، انگوٹھے کندھے تک رہیں گے اور انگلیاں کان کی لولکی تک رہیں گی، یا اس کو تھوڑا اونچا کر دیا تو صاحب یہ ہتھیلی یہاں تک رہے گی کندھوں تک، اور صاحب انگوٹھے لول کے تر گئے کان کی انگلی بیس کان تک انگلیاں پہنچ جائیں گی۔ ایسے ہی کہا لکھا نے، یہ نہیں کہا۔ یہ کیا نماز ہوئی بھائی، نہیں ہونا چاہیے نا اسے، تو رفع الیدین کو آپ نے بگاڑ دیا، آپ کی نماز کا ثواب گیا۔ سنت سمجھ کے آپ نے ایک بدعت کو کیا، سنت کو بدعت میں بگاڑ دیا، نماز نہیں ہوتی۔ صاحب اکرام کے دو معمول تھے، یہ تو نماز پڑھ کے بتاتے تھے کہ اللہ کے رسول پڑھ کے بتائے نا، پھر بھی اللہ کے رسول نے ایک مرتبہ لاؤ جی ممبر لاؤ،
यूँ समझ लीजिए सब हो, लाओ मिंबर लाओ और सब ये लाओ, मतलब खड़े हो गए अल्लाह के रसूल पर। देखो जी सब देखो मैं कैसे नमाज पढ़ाता, सब नमाज पढ़ के बताए। सजदा करना हो तो नीचे उतर के सजदा करके फिर मिंबर पर आए। साहबा गौर से देखते थे, हर चीज़ देखे, अच्छा ऐसे नमाज पढ़ना है, उसको बराबर नमाज पढ़ते थे साहबा उस तरह। तो एक बात तो ये मालूम हुई कि साहब आदमी जब नमाज शुरू करता है तो कंधे तक कम से कम हाथ उठाए, वो नियत करना, क़िबला रुख खड़े होना, दोनों पैर सीधे होना, पैरों से पैर मिलाना, ये सब तो अपनी जगह करते ही होंगे इंशाल्लाह। लेकिन रफ़ुल यदैन में मैंने देखा कि बड़ी कोताहियाँ होती हैं, इसका ख्याल कीजिए, सुन्नत के मुताबिक आप बुलंद कीजिए। दूसरी बात यह है कि आदमी जब वो रुकू में जाता है तो रुकू में कितनी चीज़ों का ख्याल करना चाहिए। शुरू से आखिर तक नमाज पढ़ने वाले की निगाह सजदे की जगह होना चाहिए, सजदे को देखता रहे, उस जगह को देखता रहे। तशहुद में जब बैठता है तो उंगली को देखे, बाकी पूरी सजदे की, सजदे से उठे, रुकू में जाए, क़याम करे तो निगाह उसकी वहीं रहना चाहिए, इसका ख्याल करना चाहिए। रुकू में जब आप गए, ये हाथ आपके सीधे रहना चाहिए, टेढ़े नहीं होना चाहिए रुकू में, ये सीधे कव्वसा जहरा हो, कमानी की तरह अल्लाह सजदा करते हैं। और टेढ़ी अगर रस्सी होगी तो कौन सी इसमें तीर चलेगी भाई, हाथ आपका दोनों सीधा रहना चाहिए, घुटनों को मजबूती से पकड़ना चाहिए, दोनों घुटनों को, इसका ख्याल करना चाहिए। ये पूरी जगह खुली रहेगी आपकी। फिर उसके बाद आपकी पीठ सीधी रहनी चाहिए, एकदम जैसे कोई तख्ता लकड़ा होता है ना वैसे सीधी होना चाहिए। और निगाह आपकी रहनी चाहिए सजदे की जगह, मश्क कीजिए इसकी। बाज़ लोगों की जो है ऐसे वो ऊँट की उसकी तरह रहते, कौन की तरह नीचे ऊपर, नहीं, अल्लाह के रसूल इतना ख्याल करते थे, उसका हमको ख्याल करना चाहिए। जब खड़े हुए आप इन बातों का फिर भी ख्याल कीजिए, रफ़ुल यदैन का कहाँ तक करते हैं, लेकिन निगाह आपकी वहीं रहेगी। सजदे में जाते हैं तो इसका ख्याल करना चाहिए। सात चीज़ों पर सजदा करने का हुक्म अल्लाह के रसूल को दिया गया, उमिर तो नजुदा अला सबत आदो, मुझे सात चीज़ों पर, कि सात चीज़ें ज़मीन को लगे, ज़मीन का मतलब है ज़मीन या ज़मीन पर बिछी हुई चीज़, रखी हुई चीज़, सात चीज़ें। एक तो दो हाथ, दो हाथ का मतलब दो हथेली, इसको रखना चाहिए सीधा इसे, इसको देखिए सीधा इसे, पूरी उंगलियां। रुकू में जब गए तो आपकी उंगलियां ऐसे थीं, घुटने को पकड़ना था ना, उंगलियां खुली थीं, सजदे में गए तो उंगलियां सब बंद है, देखिए ऐसे, ऐसे नहीं होना चाहिए। ठंडे के दिन है, ठंडी लगती है तो ऐसे क्या मालूम है अंदर कोई चीज़ छुपाया हुआ है। अरे आपके से ये हथेली बिल्कुल सीधे से होना चाहिए, पांचों उंगलियां होना चाहिए। एक दो हुए, पेशानी नाक ये दोनों मिलाकर एक, ये दोनों ज़मीन को लगे, तीन हुए, दोनों घुटने ज़मीन पर लगे, पांच हुए, दोनों कदम ज़मीन को लगे, सात हुए। इनमें से कुछ गड़बड़ की आपने, एक पैर तो रखे एक पैर से रखे रखे नमाज नहीं होती। कुछ लोगों की आदत होती है ना, या तो इसको रखते हैं या इसको उठाते हैं, मालूम होता है कि नीचे ऊपर कोई चीज़ हो रही है, होती नहीं नमाज। सात चीज़ों का ज़मीन पर लगना ज़रूरी है। माशाल्लाह, पैर की उंगलियां क़िबले की तरफ होनी चाहिए। कान यस्जुदु अला बुतूनि असाबिही, अल्लाह के रसूल जब सजदा करते थे तो उंगलियों को मोड़ कर क़िबले की तरफ कर लेते, एक तो ऐसे ही रख दिया आपने ज़मीन पर, ऐसे नहीं, मोड़ा उसको उंगलियों को क़िबले की तरफ, हो जाए उंगलियाँ, तकलीफ़ होती है, परेशानी होती है, लेकिन आदत जब हो जाती है तो बहुत आसान हो जाता है, और पैर की बीमारियाँ भी ख़त्म हो जाती हैं, उंगलियों का दर्द भी ख़त्म हो जाता है। अल्लाह ने नमाज में इतनी फ़ायदे रखे हैं जिस्मानी भी, माशाल्लाह, जो मुस्तकिल नमाज पढ़ता है वो उसको बीमार भी नहीं पड़ता है ना। तो सजदे में आप करते हैं तो दोनों पैर, अलबत्ता दोनों
पिंडलियां मिलाएं, इसका भी जिक्र आता है। ऐसे रखे और इसको मिला लिया, इसे इसका ख्याल कीजिए आप। जब हाथ ऐसे रखते हैं तो इसका यह ख्याल रहे ऐसे ना हो जाए, हाथ आप खोलते हैं तो ऐसे ना हो जाए। तो सजदा जब करें तो अपने हाथ को, कोहनी को पेट से, सीने से अलग रखना चाहिए, दूर रखना चाहिए, ऐसे होना चाहिए। फिर तशहुद में जब बैठते हैं तो वो तो माशाल्लाह सब लोग ठीक करते हैं। तो तशहुद में दो तरीक़ा बैठने का, पहले में पैर पर बैठते हैं और आखिर में ज़मीन पर बैठ जाते हैं पैर निकाल के, उसको तवर्रुक कहते हैं, ये आप लोग जानते हैं। तो नमाज में इतनी चीज़ों का ख्याल करना चाहिए। हम लोग जो रुकू और तस्बीह की, रुकू और सजदे की नमाज पढ़ते हैं उसमें गलती करते हैं, ऐसे गलती करते हैं। इसमें रुकू में आम तौर पर लोग पढ़ते हैं सुभान रब्बिल अज़ीम, सुभान रब्बिल अज़ीम नहीं है तस्बीह, सुभान रब्बियल अज़ीम है। उसको ख्याल कीजिए क्या फ़र्क है दोनों में। सुभान रब्बिल अज़ीम का मतलब हो गया, सुनने वाला ऐसा कह सकता है अब्दुल अज़ीम भाई के रब की कसम, अब्दुल अज़ीम भाई कौन है भाई, अज़ीम भाई के रब की कसम, सुभान रब्बिल अज़ीम का मतलब ऐसा होता अरबी में। सुभान रब्बियल अज़ीम का मतलब होता मेरा परवरदिगार जो बहुत बुलंद बाला है, मैं उसकी पाके बयान करता हूँ। यहाँ तो अज़ीम भी नहीं है और खलील भी नहीं है, इसलिए आप ख्याल कीजिए सुभान रब्बिल अज़ीम मत पढ़िए, सुभान रब्बियल अज़ीम पढ़िए। सजदे में जब जाते हैं तो वहाँ भी ऐसी है सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बिल आला नहीं है, पढ़ते नहीं है लोग, गलत पढ़ते हैं। नमाज की इस्लाह कितनी ज़रूरी है, एक एक चीज़ सिखाना चाहिए, तशहुद सिखाना चाहिए, रुकू सुजूद की दुआ सिखानी चाहिए, नमाज की इस्लाह इसका ख्याल करना चाहिए। ये चंद आदाब थे अकेले नमाज पढ़ने वाले के लिए या इमाम के पीछे नमाज पढ़ने वाले के लिए। इमाम के पीछे नमाज पढ़ने वाले के लिए कुछ और बातों का जानना ज़रूरी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते इन्नमा जुअलल इमामु लियुतम्मा बिही, इमाम जो है वो एक चीज़ करके बताए तो तुम वैसा करो। इन्नमा जुअलल इमामु लियुतम्मा बिही, उसका यूँ समझ लिए मतलब इमाम जो करके बताए तुमको वो करो तुम। अब इमाम करके बता जब ना हम करेंगे, मसलन इमाम साहब हैं इकामत हो गई, पहले तो कहते हैं सफ़ें सीधी रखो, सफ़ें सीधी हो तो नमाज सीधी, सफ़ें दुरुस्त होंगी तो नमाज दुरुस्त होगी, वो तो बोलते हैं माशाअल्लाह अल्लाहु अकबर, अब हमको अल्लाह अकबर पढ़ना चाहिए, यानी कि इमाम भी अल्लाह अकबर हम भी अल्लाह अकबर। तो आप इमाम हुए कि वो इमाम हुए मालूम नहीं, आप भी इमाम हो गए वो भी इमाम हो गए। 40 आदमी नमाज पढ़ते हैं तो 41 इमाम है एक मस्जिद में, एक असली इमाम और 40 नकली इमाम, ऐसे कैसे भाई, ऐसे नहीं होना चाहिए। इमाम ने कहा अल्लाहु अकबर, इसीलिए इमाम को नमाज शुरू करते वक्त बहुत लंबी तक बैठ अल्लाहु अकबर ऐसा बोल देगा तो कितने लोग हाथ बांध लेंगे, इमाम साहब पीछे हो जाएंगे सारे लोग आगे हो जाएंगे, इसलिए पहले हाथ बांध देना, वो इसका ख्याल करना चाहिए, लंबी खींचने नहीं चाहिए इमाम को। अल्लाहु अकबर हो गया, अब हम कहेंगे अल्लाह अकबर, एक बात तो ये हुई इसका ख्याल करना चाहिए। दूसरा ये है सूरह फातिहा पढ़ते हैं, इमाम जब पढ़े अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, जो आलमीन पढ़ते हैं ना उस वक्त हम बोले वो आयत पढ़ लिए, इस तरह कर लेते हैं। अब इमाम साहब कहते हैं वलवालीन, इमाम को चाहिए कि ज़ोर से आमीन बोले, तब हम सब मिलाकर आमीन बोलेंगे इमाम के साथ मिलकर वलवालीन। अभी इमाम बोले नहीं आमीन, आप बोलना शुरू कर दें आमीन, इमाम अरे मैं तो बोला नहीं ऐसे लोग बोल रहे हैं आमीन, वो परेशान हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इदा अम्मनल इमामु फअमिनु, जब इमाम आमीन कहे तो तुम मिलकर उसके साथ आमीन कहो, जब तुम दोनों आमीन मिलकर कहते हो तो फरिश्ते भी तुम्हारे साथ मिलकर आमीन करते हैं, अल्लाह तुम्हारी नमाज को कबूल करता है। तो थोड़ा इंतज़ार करना, सब इमाम सब आमीन शुरू, हम भी उनके साथ आमीन बोलेंगे,
इसलिए इमाम को भी चाहिए वलवालीन आमीन फौरन मिला के बोल दे, रुक जाएगा तो सब लोग पीछे से आमीन बोलेंगे, इमाम साहब खामोश हो जाएंगे। इमाम को जहरी नमाज में जहरी आमीन बोलना चाहिए, इसका ख्याल करना चाहिए। फिर एक और बात यह है कि इमाम रुको में चले जाते, अब हमको रुको में जाना चाहिए। बुखारी के अंदर जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत, अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत ऐसी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रुको कर लेते तो हम रुको में जाते। इमाम तो अल्लाह अकबर बोल कर रुको में गए, लेकिन इमाम को थोड़ी मोहलत दिए, पहुँच गए ना, अब हम रुको शुरू करें। उसी तरह इमाम साहब उठ गए, समिया अल्लाहु लिमन हमीदा, अब हमको उठना चाहिए। यह कि समी सुने हम भी खड़े हो गए नहीं होती, समिया अल्लाहु लिमन हमीदा ऐसे, अब हम लोग समिया अल्लाहु लिमन हमीदा करके हम भी खड़े होंगे। ये उलमा में इख्तिलाफ है, हमको भी इमाम के पीछे समिया अल्लाहु लिमन हमीदा बोलना चाहिए कि नहीं सिर्फ रब्बना वलकल हम्द बोलना चाहिए। हमारे शेख उबैदुल्ला रहमानी मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह, शेख नासिरुद्दीन अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं नहीं, हमको भी बोलना चाहिए समिया अल्लाहु लिमन हमीदा और रब्बना लकल हम्द भी बोलना चाहिए। अल उलमा का इख्तलाफ है, कोई एक बोले तो इंशाल्लाह अल्लाह कबूल कर लेगा, इसका ख्याल करना चाहिए। अब उसके बाद आता है कि इमाम साहब सजदे में जाते हैं, ये ज़रा मसला टेढ़ा है। ऐसा होता है कि हम में बहुत सारे लोग ऐसे हैं अल्लाह अकबर सजदे में जाके अल्लाह अकबर बोलते, अल्लाह के रसूल सजदे में सुभान रब्बी अला बोलते थे, अल्लाह अकबर तो नहीं बोलते थे। सजदे में जाने से पहले अल्लाह अकबर ख़त्म, इमाम हो मुख्तदी हो कोई भी हो, अभी ये पेशानी हम लोग रखे भी नहीं, अल्लाह अकबर ख़त्म हो जाना चाहिए। सजदे में जाकर अल्लाह अकबर बोले तो गया, अब तो सजदे की दुआ बना दी अल्लाह अकबर को, वह तो झुकने की। इसीलिए हदीस में आता है कि जब अल्लाह के रसूल झुकते थे तो तब अल्लाह अकबर बोलते थे, सजदे में जाकर नहीं बोलते। इसका ख्याल करना चाहिए नमाज पढ़ने वाले को भी पढ़ाने वाले को। दूसरी बात यह है जब तक उनकी पेशानी ज़मीन पर नहीं टिक जाती उस वक्त तक हम लोग झुकेंगे नहीं, खड़े रहेंगे। जब देखे कि सजदे में चले गए तो अब उसके बाद हमको झुकना चाहिए, इसका हमको ख्याल करना चाहिए। इमाम करके बताए तो वैसा करो, गए। कहते हैं जाबिर रज़ियल्लाहु ताला बुखारी के अंदर, हमें से कोई भी झुकता नहीं था जब तक कि हम नहीं देख लेते कि अल्लाह के रसूल अपनी पेशानी ज़मीन पर टेक दिए हैं जब हम लोग सजदे में जाते। ऐसा अल्लाह के रसूल पूरा बताते, इदा रका फरका इदा सजद फसजुदु वइदा क़ाल समी अल्लाहु लिमन हमिदा फ़क़ुलू रब्बना लकल हम्द, सब बताते। बताने के बाद बोलते हैं आखिर में तिल का भी तिल का, ये इमाम देर से जल्दी गए जल्दी उठ गए, तुम देर से गए देर से उठे, बराबर हो गया ना, कुछ कमी नहीं है, इसलिए तुम इत्मीनान से रहो। इतनी बातें हुई, सलाम फेरते हैं इमाम, सलाम फेरना चाहिए, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। तिर्मिज़ी शरीफ में आता है मिन सुन्नति हज़्फुस्सलाम, सलाम लंबा नहीं करना चाहिए, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, आधी रकात हो गई। फिर इधर उतना ही लंबा खींचे तो ऐसे नहीं है, कहा मिनस सुन्नत हज़्फ़ सलाम, लंबा नहीं करना चाहिए, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, नहीं खींचना चाहिए। अब हम कब सलाम फेरें, इमाम जब दोनों तरफ सलाम फेर दिए तो अब हम सलाम फेरें। ये नहीं कि एक सलाम फेरे हम भी सलाम फेर दिए और एक फेरे हम भी फेर दिए, अरे नहीं, दोनों सलाम फेरने के बाद हम सलाम फेरेंगे। एक मसला ये हुआ, ये दो रकात छूट गई, अब इमाम साहब सलाम वालेकुम खड़े हो गए, अरे अभी कहाँ इमाम साहब दोनों सलाम फेरे ही नहीं ना, दोनों सलाम फेरे तो आप बाकी नमाज पूरी कीजिए, इमाम साहब से पहले भाग रहे हैं आप, ऐसे नहीं होना चाहिए। इतनी बातों का कम से कम ख्याल कीजिए, और कैसे पांव रखना है तो कैसे तवर्रुक करना है तो माशाल्लाह जानते ही। तो ये बातें चंद हुई नमाज के इस्लाह के ताल्लुक से, फिर वज़ू की इस्लाह है, नमाज की इस्लाह है, बहुत सारी चीज़ों की इस्लाह है।
मैंने एक आयत भी पढ़ी सूरह आराफ की, उसके अंदर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, लोगो आदम के औलाद, खुदो ज़ीनतकुम इंदा कुल्ली मस्जिद, मस्जिद को जाते हो तो अच्छी अच्छा ड्रेस करके जाओ, अच्छा लिबास पहनकर जाओ। तो मालूम यह हुआ कि मस्जिद में आने वाले को मस्जिद का एक अच्छा ड्रेस रखना चाहिए। जो काम धंधे में रहते हैं, कोई तरकारी बेचने वाले हैं, कोई सौदा बेचने वाले, कोई गोश्त बेचने वाले, उसी कपड़े में आके नमाज नहीं पढ़ना चाहिए, एक अलग ड्रेस रखना चाहिए उसके लिए। वो पहन के आए, बदबू ना हो, बिसान ना हो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जो आदमी के कच्चा लहसुन खाए, कच्ची प्याज खाए, मस्जिद को नहीं आना जमात के लिए, उसके मुँह से बदबू आ रही है, नहीं आना चाहिए। मन अकल मिन हातैन शजरतैन अल्खबीथैन फला यक़रबन्न मुसल्लाना, जो ये दो पौधे खाता है, कच्चा लहसुन या कच्ची प्याज और एक साग भी होती थी जिरजिर, ये खाता है, हरगिज़ हमारी मस्जिद के अंदर ना आए वो। अरे, बीड़ी पीने वाला, सिगरेट पीने वाला, बदबूदार चीज़ नहीं आना मस्जिद को। वैसे कपड़े में बदबू रहेगी तो नहीं आना मस्जिद को, कपड़े बदल कर आना चाहिए, उसका ख्याल करना चाहिए। पसीना बेहिसाब है, बदबू है, नहीं आना चाहिए मस्जिद को। घर में अलग से पढ़ लो, मस्जिद में आकर सबको तकलीफ दोगे क्या? खुदो ज़ीनत तकुम, ज़ीनत का मतलब अच्छा लिबास। नासिरुद्दीन अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने उसमें लिखा है कि टोपी भी मैं उसी में मानता हूँ, ज़ीनत में टोपी पहन के, टोपी ओढ़ के नमाज पढ़ना चाहिए। बगैर टोपी के नमाज होती? किसी ने नहीं कहा कि नमाज शर्त है, जैसे वजू के बगैर नमाज नहीं होती, ऐसे नहीं बोल सकते टोपी के बगैर नमाज नहीं। कहा कि ज़ीनत और कामिल ज़ीनत, लिहाज आदमी को चाहिए कि टोपी के साथ नमाज पढ़े। मैंने कहा नमाज हो जाती है, लेकिन कामिल नमाज के लिए टोपी भी चाहिए। शेख नासिरुद्दीन अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसे लिखा है, लिहाजा इसका ख्याल कीजिए। मस्जिद को आते वक्त हमारा लिबास अच्छा रहे, लिबास अच्छा रहने का मतलब ये भी होता है साफ़ सुथरा रहे, कोई बदबू ना हो, इसका भी ख्याल करें। और आमतौर पर लिबासों में पीठ के ऊपर कुछ एडवर्टाइज वगैरह ना हो, सब किसी सेंट का एडवर्टमेंट से, किसी सेल का एडवर्टमेंट सब पीछे लगा के हम वो पढ़ें कि नमाज पढ़ें, सूरह फातिहा पढ़ें, हम तो आपके पीठ को पढ़ते रहेंगे। हाँ, 50% ऑफ, 70% ऑफ, कहाँ लिखा? आपके पीठ पर लिखा है। ऐसी चीज़ नहीं पे इनका आना, ओढ़ के नहीं आना चाहिए कि मस्जिदों में लोगों को तकलीफ़ हो, उनकी नमाज़ें ख़राब हो, उसका ख्याल करना चाहिए, ये करना चाहिए। तो बहरहाल लिबास के मुतल्लिक भी अल्लाह ने कहा, खुदो ज़ीनतकुम इंदा कुल्ली मस्जिद, जब भी तुम नमाज में खड़े होते रहे इसका ख्याल करो। वकुलो वश्रबो, खाओ पियो, हलाल चीज़ जो भी है खाओ पियो। वला तुसरिफो, खाने में भी पीने में भी इसराफ ना करो, इसराफ ना करो। इसराफ करने का क्या मतलब है? इसराफ करने का मतलब यह है कि आधा खाया आधा छोड़ा, प्लेट को साफ नहीं किया, नहीं खाए। दो चीज़ों से इस्लामी तहजीब को बड़ा नुकसान पहुंचा, दो चीज़ों से, बहुत चीज़ों से हुआ, बहुत दो चीज़ें। एक तो ये हुआ, होटल, होटल में बड़ा नुकसान पहुंचा इस्लामी कल्चर को। इस्लामी कल्चर ये कि सब पहुंच के खाना, होटल जाते हैं तो पहुंच के कोई नहीं खाता, इधर उधर देखते रहे, देखता भाई छोड़ दो, आधा छोड़ दो, पाव छोड़ दो। मैंने को बोला अरे चाटता ही है, अगर ऐसी ज़रूरत थी तो और मंगा लेता, कोई ला के दे देगा, साहब क्या चाट के खाते हैं, ये भी खा लो। हमारी तहजीब को होटल से बड़ा नुकसान पहुँचा, वो जितना ला के रखता है वो खाना पड़ता, नहीं खाते छोड़ना पड़ता। हमारे नबी तो फरमाते हैं खाते ना प्लेट भी पोंछ के खाओ, उंगली भी चाट के खाओ, और कोई लकमा गिर गया उठा के साफ करके खा लो, शैतान को ना छोड़ो। देखो अब ये सब होता है क्या होटल में? कुछ नहीं, पैसा दिए हैं उतना ला के डालेगा खाना, नहीं खाते उतना छोड़ना। हमारे नबी तो फरमाए ला तुसरिफ, अल्लाह तो फरमाए ला तुसरिफ। ये बहुत बड़ी मुसीबत हुई इन होटलों से। वैसे भी होटलों में शरीफ लोग नहीं खाते थे, अब मजबूरी हो गई, बहनें बीवियां माएँ भी सुस्त हो गई, पकाते हैं जा होटल में खा ले, जाके खाना पड़ता, भूखा तो नहीं जाएगा ना, ये जाता, वरना तो
शरीफों के खाने की जगह होटल नहीं, लड़कियां हैं, फुला हैं, ये हैं, नंगे हैं, धड़ंगे हैं, क्या सबके साथ बैठ के खाओ, कितनी देर चुप के खाते रहेगा वो, इधर भी देखना उधर भी देखना, सब ये लाओ, देखना ही पड़ेगा ना। ये बड़ा नुकसान होटल से हुआ, इसलिए जो जहाँ तक हो सके होटल में जब जाते ही मजबूरी से तो मोहतात होकर खाइए, और जितना उतना ही खाइए, छोड़िए कुछ भी नहीं, उसे कहो इतना ही चाहिए मुझे और ज़्यादा नहीं, वो ला के उंडेलते रहेगा, उसको क्या पैसा हो गया, ले के लाओ, बड़ा नुकसान पहुँचा। तो खाने का आदाब है ना, बिस्मिल्लाह बोल के खाना ये एक, दूसरी बात क्या है, प्लेट पोंच के खाना और उंगली चाट के खाना। अल्लाह के रसूल तो फरमाते हैं उंगली चाट लो या चटा दो, चटाए किसको चटाए, कहा तुम्हारे बच्चे होंगे ना उनसे कहो चाट लो, बीबी से कहो चाट लो, अल्लाह के रसूल ऐसे फरमाते हैं। ला तदरून फी अय्यिकुमुल बरका, तुमको क्या मालूम जी, जो छोटा दो दाना छोड़ दिया उसी में अल्लाह ने बरकत रखी होगी, वही तुम्हारा पेट भरेगा, वही तुम्हारे लिए अच्छा खून पैदा करेगा, उसी से तुम्हारे लिए इताअत और बंदगी का जज्बा पैदा होगा, क्यों छोड़ते हो उसको, गिरा तो उसको भी उठा के खा लो। हमारे यहाँ तो ऐसा है कि सब बिस्कुट गिर गया ना, ए मत खा मत खा, गिर गया छोड़ दो छोड़ दो, अरे अल्लाह के रसूल फरमाते खाते खाओ, और आप कहते छोड़ दो छोड़ दो, गिर गया, अरे गिर गया तो क्या हो, साफ करके खाओ उसको, नहीं तो उठा के ऐसी जगह रखो, कबावा कोई खा ले, परिंदा खा ले, छोड़ना नहीं, लोग पैर से रौनते रहे, फुला करते रहे, और शैतान की ग़िज़ा बने वो। खाने में इतनी बातों का ख्याल करना है हमको, इन बातों का ख्याल करना खाने में। एक बात और भी हुई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं खाने के आदाब में से, पेट के तीन हिस्से बनाओ, एक में खाना, एक में पानी, और एक में सांस लेने के लिए रहे, तीन हिस्से बनाओ, कभी बीमार नहीं पड़ेंगे। ज़्यादा खा के आदमी बीमार पड़ता है, फाका करके कभी बीमार नहीं पड़ता, इसीलिए अल्लाह ने हमको रोज़े रमज़ान के रोज़े फर्ज में फाका करो, जितने शुगर वाले होते हैं रमज़ान में अच्छे हो जाते हैं। डॉक्टर कहते हैं अरे भूखे नहीं रहना, रोज़ा नहीं रखना, झूठे हैं, उनका कारोबार चलना है ना, तो कहते नहीं हर तीन घंटे में खाते रहना। लगभग जापान के एक डॉक्टर को इनाम मिला शुगर का, वो इलाज दरियाफ्त करने के लिए नोबल इनाम मिला, लोगों ने पूछा भी क्या तुमको कैसे मिला, क्या दवा तैयार किए, क्या दवा तैयार नहीं किया जी, मैंने अपने तहकीक के मुतालिक ये साबित किया है साल में आदमी को कुछ दिन भूखे रहना चाहिए, 10 घंटा 12 घंटा, जब भूखे रहते हैं तो ये जो लाल सेल है ना, लाल सेल रहते हैं और सफ़ेद सेल, ये लाल सेल सफ़ेद सेल को खाते हैं, वो शुगर की बीमारी ख़त्म होगी। अच्छा ऐसा है क्या, कितने दिन भूखे रहना पड़ेगा साल में, कहा 25 दिन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने 30 दिन का रोज़े रखे, कितना बड़ा इलाज है शुगर का, जो कैसा है। तो जो लोग खाते बहुत खाते और बोला ना होटल में पैसा दे के खाएँ ना, वो ला के रखता खाते रहते पैसा दिए भी और खाएँ, नहीं जी कहीं भी खाओ इतना ही खाओ, इसका ख्याल करना चाहिए। अभी थोड़ी देर पहले हम लोग खा रहे थे तो बात आई कितना खाना चाहिए क्या खाना चाहिए, वो भी वहाँ के साथ गेहूँ खाना चाहिए शुगर वालों को, चावल नहीं खाना चाहिए, ये तहकीक वही थी कि जितने आप कितने हैं, हमारे ज़माने में ऐसा था किसी चश्मे वालों को देखते हो वो देखो चश्मा पहना है, अब ये देखना पड़ता किसकी आँख में चश्मा नहीं है वो देखना पड़ता, वैसा ही था किसी ज़माने में आपको शुगर है बहुत ताज्जुब, अब ये अब शुगर नहीं है उल्टा ताज्जुब करना पड़ता, सब बीमार क्यों, खाने पीने में बदपरहेजी, इसकी वजह से ऐसे हुआ ना। तो डॉक्टर ने पहले तहकीक यही की थी साहब गेहूँ खाओ चावल मत खाओ, अब डॉक्टर कहते हैं चावल खाओ गेहूँ मत खाओ, गेहूँ में शुगर है चावल में शुगर नहीं है, ऐसे ही है। अमरीका के एक डॉक्टर ने अपने वालिदा का इलाज किया शुगर में मर गई, उसने तहकीक किया तो मालूम हुआ कि हमेशा वो गेहूँ खिलाता था वालिदा को, उसने तहकीक करके बताया गेहूँ नहीं खाना ये चाहिए, हकीकत भी ऐसी है। आप रात में सोते वक्त चावल खा के सोइए, मैं तो इडली खाता हूँ और सोने से तीन घंटे पहले खा लेता, अब यहाँ तो ये है कि सोते सोते खाते खाते सोता है, ये क्या तरीका है, कब हज़म होगा वो, आपका पूरा खून ख़त्म हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा,
रमज़ान में तो माशाल्लाह रमज़ान आता है भूखे रहने के लिए और ये लोग रमज़ान को खाने का महीना बना लिए। वो दूसरे लोग कहते हैं हाँ उनका महीना आने वाला भी खाने वाला दुकान में सब भर देते हैं वो लाओ ये लाओ मुसलमानों की वो अरे खाने का महीना आ रहा है रमज़ान रमज़ान का महीना उनकी इस्तेमाल में खाने का पूरी दुकानें आबाद रहती हैं क्या क्या रहना सब मंगा कर लेते हैं। और ये भी ऐसी ख़वातीन माशाल्लाह शौहरों को खिला खिला के खुश होती हैं। अल्लाह को खुश करना चाहिए रमज़ान में। दोपहर के बाद चले गए तो मगरिब तक पकाते रहती पसीना टपकते रहता फुला रहता है पकाते रहती हैं खिलाओ खिलाओ खाने का महीना है क्या रमज़ान में? ये तो भूखे रहने का महीना है। ये साहेब भी गोया एहसान करते हैं अल्लाह पर। हमारे शेख नबी ने यमुना नाले का नस्लम ये लोग एहसान जताते हैं मुसलमानों के रोज़ा रखे ये भी एहसान जमाते हैं। जितना खाए थे सुबह से भूखे थे उसका डबल जब तक नहीं खाते नींद नहीं आती। इफ्तार कर लिए घर जाकर फिर खाए फिर ईशा को आते वक्त तो कुछ खा कर आए फिर तरावी पढ़ के गए तो फिर खा लिए सोते वक्त फिर खा के सो गए पाँच मरतबे खा लेते हैं। सुभान अल्लाह बीमारी नहीं है तो और क्या आएगा जी? शुगर नहीं तो और क्या आएगी? कैंसर नहीं आएगा तो और क्या आएगा? आएगा। शरीयत के मुताबिक देखो तो मैं कर रहा था चावल यही खाते हैं सोने से तीन घंटे पहले खा लेना चाहिए। अरब के लोग कब खाते थे? 11 बजे 4 बजे 5 बजे बस फिर नहीं खाते थे। और हमारे यहाँ तो 7 या 6 वक्त खाता है आदमी। किसी से पूछो क्या खाएंगे आप? ये लाऊं वो लाऊं ये खाते क्या? अरे पेट में रहा है तुम क्या पूछते रहते हो जी? ये खिलाऊं वो खिलाऊं फलां करो मुझे इस पसंद नहीं आता। हाँ एक साहब दावत में बैठे थे तो खिलाने वाले तो बहुत फयाज होते हैं प्लेट में डालते गए डालते कि कितना चमक कितना खाएगा बेचारा आधा खा के आधा छोड़ दिया। फिर उन साहब ने कहा बोल साहब प्लेट पे पोच के खाना सुन्नत है मालूम नहीं आपको? मैं थोड़ी रखा वो कहा अजी तुमको नहीं मालूम जान बचाना फर्ज है। मैं इतना खा लूँगा तो मेरी जान ही चले जाएगी ना। तो लिहाजा आदमी को चाहिए कि खाए लेकिन ऐसा नहीं खाना चाहिए कि उठना मुश्किल हो जाए बैठना मुश्किल हो जाए। कितने लोगों की तरावी ईशा जाते हुए डरते गए कुछ भी निकला तो सजदे में जाएंगे तो क्या होगा? ऐसा नहीं ना होना चाहिए। खाकर ईद खाकर लोग बीमार पड़ने लगे और ये ज़्यादा बीमारी हम मुसलमानों में है दूसरों में नहीं है मुसलमानों में ज़्यादा बीमार है। आप तहकीक करके देख लीजिए वो लोग जो ज़्यादा खाते हैं इतनी मेहनत करते हैं इतना काम करते हैं मजदूर भी फुला भी ये भी हम लोग जो है खा खा के बस सोते रहते हैं कुछ करते हैं इसका ख्याल कीजिए। तो अल्लाह ने कहा खाओ जी पियो लेकिन इसको हद से ज़्यादा ना खाओ। हद से ज़्यादा ना खाओ भी मतलब इसका ये खाना ज़्यादा खा खा के इसको ना फेंको ये भी एक मतलब है कि साहब ना फेंको उसको पोच के खाना चाहिए। खाने के आदाब में से है खाने के बाद दुआ भी पढ़ना चाहिए ना अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अत्अमनी हादा वरज़क़नी मिन ग़ैर हौलि मिन्नी वला क़ुव्वा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह कहाँ का चावल कहाँ की दाल कहाँ का मिर्च कहाँ की हल्दी कहाँ के लहसुन सब मिला के मुझे खिलाए अल्लाह तेरी तारीफ़ है। तारीफ़ करो अल्लाह की शुक्र अदा करो। क़ियामत में अल्लाह नहीं पूछेगा खाना खा के मेरा शुक्र अदा करे। अगर नहीं करे तो पूछो क्यों शुक्र अदा नहीं किया? मैंने रोज़ी दी तुमको हाँ इतनी ज़रूरी दुआ है जी खाने के बाद की दुआ होना चाहिए। मैं कह रहा था कि हमारे इस्लामी तहसीब को दो चीज़ों से बड़ा नुकसान हुआ है। तो होटल से जाके सब होटल में खा खा के जो है पैसा भी करते हैं अपनी सेहत भी बिगाड़ते हैं फुला भी करते हैं ये सब होता है। दूसरी एक तो हमारी इस्लामी कल्चर को नुकसान जो पहुँचा रेफ्रिजरेटर वो एक है ठंडा करने का डब्बा छोटा भी मिलता बड़ा भी मिलता हाँ उसके अंदर पहले तो एक जो बच जाती थी फ़कीरों को गरीबों को देते थे अब ऐसा नहीं जो भी बच जाए उसके अंदर रखो जो भी बच जाए उसके अंदर रखो। अरे वकीली कंजूसी हो गई साहब वो भी एक मुसीबत है। उसमें जो रखते हैं फिर उसको खाते हैं उसमें रखते हैं उठा के गर्म करके खाते रहते हैं वो भी सेहत के लिए बहुत मुसीर है बहुत ख़राब है। ये दो चीज़ें समझिए इस्लामी कल्चर को बड़ा नुकसान पहुँचा। तो मेरे भाइयों सेहत का ख्याल करना चाहिए सेहत का ख्याल। अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया पांच चीज़ों से पहले गनीमत जानो। उसके अंदर आपने फरमाया वैसे सेहत का कबल सकमी का बीमार पड़ने से पहले जब अच्छे होना अल्लाह की इबादत करो अल्लाह को राज़ी कर लो। बीमार पड़ गए
ना उठ सकते हैं, ना बैठ सकते हैं, ना चल सकते हैं, ना फिर सकते हैं। हाँ, तो बीमारी से बचना, अल्लाह के रसूल सेहत की भी दुआ करते थे, है ना। तो हमको ग़िज़ाओं का भी, खाने पीने की चीज़ों का भी बहुत ज़्यादा ख्याल करना चाहिए। तो लिहाजा खाने के लिए अवकात मुकर्रर कीजिए। हमारा मतलब तो, हमारा किस्सा तो ऐसा है, टाइम पर खाते हैं, भूख पर नहीं खाते। टाइम पर खाते हैं, भूख पर नहीं खाते। ऑफिस 2 बजे है, भूख हो नहीं हो खा लेना है आपको, ऑफिस में जाके थोड़ी खाएंगे आप। तो टाइम पर खाना नहीं है, भूख पर खाना है, उससे सेहत रहती है। ये सब चीज़ें इसी बदल गई ना, हर आदमी बीमार है, हर आदमी परेशान है। तो बहरहाल कुरान और हदीस के बातों के, कुरान और हदीस के अंदर बहुत सारी बातें बताई गई खाने पीने के ताल्लुक से भी। अगर हम उनका ख्याल करेंगे तो इंशाल्लाह हमारी सेहत ठीक रहेगी और हमको अल्लाह ताला अपने क़यामत के दिन हिसाब भी नहीं करेगा कि उसकी नियामतों को भूल कर ज़ाय किए, इसका नहीं करेगा। हमने एक मरतबे देखा कुछ लोग बैठे हुए थे, वो तबर्रुक शरीफ आया था अजमेर शरीफ से, तबर्रुक शरीफ आया था अजमेर शरीफ से। उनके बहुत सारे नुमाइंदे रहते हैं दरगाह वालों के, हर बस्ती में वो सबके वो एड्रेस जमा करते हैं, फिर वहाँ से मनी ऑर्डर फार्म भेजते हैं आपका एड्रेस के साथ कि देख चढ़ने वाले अजमेर शरीफ में आपका जो हदिया होगा भेज दीजिए। मनी ऑर्डर फार्म 20 रुपये 30 रुपये कुछ भी भेजते हैं लोग, दरगाह के मोतकदीन भेजते हैं। आपको ताज्जुब बता रहे, इनके पास मेरा एड्रेस कैसे गया, मेरा पता कैसे गया। बहुत सारे लोग उनके रहते हैं साहब, फ़ोन नंबर के साथ भी आ जाता है कभी कभी। लोग तो ये अकीदा भी रखते हैं साहब वली को मालूम हो गया, उन्होंने लिखाया होगा, हज़रत को मालूम हो गया कि साहब है, भेजना चाहिए 20 रुपया 40 रुपये भेज दें। फिर उसके बाद ये सारी चीज़ें देग में डाल के पकाने के बाद आपको तबर्रुक आता है, वो भी समझिए कि लिफाफे में आता है, वो सूखा हुआ चावल होगा, कुछ भी होगा, बिरयानी समझिए, उसको कुछ ही तरह भेज देते हैं। अब उसके मोतकिद लोग क्या करते हैं, पंखा हे फैन ऑफ करो, तबर्रुक खाना है, उसको खोल के चाट लेते हैं, फैन चलेगा तो उड़ जाएगा ना वो तबर। अल्लाह की नियमत की हम कदर नहीं करते, और लोग जो दरगाह की वो नियमत की कितनी कदर करते जी। हमको अल्लाह की नियमत की कदर करनी चाहिए, चाट के खाना चाहिए ना, पोछ के खाना चाहिए ना, कोई कुछ भी बोले हमको इससे क्या है, उसका ख्याल कीजिए। बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाते पीते भी बहुत ख्याल करते थे। एक मरतबे आप जब भी आपके पास कोई सीढ़ी आती, तबक आता खाने का, आप खाते नहीं, सहाबा सब मिलकर खाते, और जब तक अल्लाह के रसूल नहीं खाते कोई इसमें हाथ नहीं रखते। एक मरतबे वैसे खाना आया, ये बद्दू जल्दी से आया खाने के लिए, अल्लाह के रसूल ने उसका हाथ पकड़ लिया। फिर एक लड़की आई, वो चाहती थी जल्दी से खा ले, उसका हाथ भी पकड़ लिया अल्लाह के रसूल ने। कहा इस खाने को शैतान खाना चाह, इसमें से कुछ खाना चाह, इस बद्दू को भेजा था कि बिस्मिल्लाह बोल अगर उठा के खा ले तो शैतान भी खाना शुरू कर दे। जब इसका हाथ मैंने पकड़ लिया तो लड़की को भेजा, बच्ची को जाके खा ले, अगर वो खा लेती बिस्मिल्लाह बोले बगैर तो शैतान भी उसके साथ खाता, इसलिए मैंने दोनों को पकड़ लिया, उनका दोनों का हाथ भी और दोनों को, दोनों के साथ जो शैतान उसका हाथ भी मेरे हाथ में है। उसके बाद उन्होंने हटा दिया, फिर उसका खाए। आपके बगल में आपके लेपालक उमर बिन अबी सलमा थे, 7-8 साल के बच्चे थे, अल्लाह के रसूल सहाबा के साथ खाते थे। वो क्या करते थे, बच्चे जहाँ डली है वहाँ ना हाथ डालते हैं, उनको बच्चों को क्या मालूम कहाँ से खाना, वहाँ अच्छा तो वहाँ से उठाकर खाया, वहाँ से उठाया तो अल्लाह के रसूल उनका हाथ पड़ा, कहा या बुनैया समिल्ला बिस्मिल्ला पढ़ के खाना बेटे, कुल भी अमीनिक दाने से खाना, वो कुल मिम्मा यलीक तुम्हारे पास से उठा के खाओ बेटे, 3 आदाब सिखा, बिस्मिल्ला बोल के खाओ, दाहिने हाथ से खाओ और फिर अपने पास से खाओ। कहते उमर बिन अबी सलमा फमा ज़ालत तिअमती तिल का बात, जिंदगी में मैंने इसके खिलाफ कभी नहीं किया। छोटे बच्चे जी जो नसीहत उनको कर दी गई, अल्लाह के रसूल की बातें उनको कितनी प्यारी थी, एक मरतबे सुन लिया तो कभी उसके खिलाफ किया ही नहीं। आज हम में से कितने लोग हैं, इस हाथ से भी इस हाथ से भी, इसे पीते हैं इसे काटते हैं, इसे पीते हैं इसे काटते हैं, दोनों हाथ काम करते हैं, शैतान का भी अल्लाह, ये क्या तरीका है जी। खाने के अंदर इसका भी ख्याल करना चाहिए, बच्चों को सिखाना चाहिए, माँ हो के बाप हो बच्चों को अपने साथ बैठा के खिलाएं, कैसे खाते हैं क्या करते हैं ये सब होना चाहिए। तो अल्लाह के रसूल खाने पीने के आदाब भी सिखाते थे,
कोई हदिया भेजते खाते थे, कुछ भी होता तो खाते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलाल चीज़ खाते थे, इस काम को ख्याल करना चाहिए। अल्लाह के रसूल कितना भूखा रहते थे रमज़ान के रोज़े ते हुए, पीर के दिन जुमरात के दिन रोज़े रखते थे नफील के, और चांद की तारीख 13, 14, 15, कभी 14, 15, 16, कभी 12, 13, 14, 3 दिन, और उसके अलावा हफ्ते में 2 दिन, इतने दिन रोज़े रखते थे अल्लाह के रसूल। कितनी सेहत आपकी अच्छी थी, कैसे थे आप अल्लाह के रसूल। तो ये एक इलाज, रोज़ा रखना भी एक इलाज है। सवाब की नियत से रखो, अल्लाह सवाब भी देगा सेहत भी देगा। रमज़ान के अलावा ये नहीं सुनना रमज़ान चला गया फिर आइंदा चांद रमज़ान को रोज़ा रखूँगा, उसका नहीं रखूँगा, कितने आए तो नहीं, नहीं, नहीं रोज़ा भी नहीं, रमज़ान आना है तब रखूँगा, ऐसे नहीं होना चाहिए। रोज़े रखते रहो। खाने पीने के आदाब में से एक अदब ये भी है, खाने पीने में आदमी एहतियात करे। खाने पीने की बातें इतनी हैं, बीमार नहीं पड़ने की बातें इतनी हैं कि सब बहुत ज़्यादा हैं, अब उनको बोलने के लिए ज़्यादा वक्त चाहिए, अब उनको भी मुख्तसर करके बोल दिए। एक तो नमाज का तरीक़ा बताया हमने, दूसरा खाने पीने के आदाब भी इस्लाम में बताए गए, और बहुत ज़्यादा आदाब हैं खाने पीने के, वो बताते हैं, उसका भी ख्याल करना चाहिए। तीसरी बात हमने कही मियाँ बीवी के हुकूक़, शादी के बाद मियाँ बीवी कैसे रहें, तो थोड़ी बातें शादी के वक्त की और शादी के बाद की बता देते हैं। एक बात तो ये है, माशाल्लाह बहुत सारे नौजवान बैठे हैं इसलिए मैं बताता हूँ, सबकी शादी होनी है ना, जिनकी होनी है, जिनकी शादी होनी है वो पहले दुआ करते हैं रब्बना हबलना मिन अज़्वाजिना वज़ुर्रियातिना क़ुर्रत अयुनी वज़अलना लिल्मुत्तक़ीना इमामा। अल्लाह बीवियाँ भी ऐसी दे, बच्चे भी ऐसे दे कि सब देख कर उनकी हमारी आँखें ठंडी हो जाएँ, ये दुआ करते हैं। फिर जब रिश्ता करना है तो दीनी रिश्ता तलाश करना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बुखारी के हदीस से अबू हुरैरा के, जब रिश्ता मांगो तो लड़के को देखो ज़्यादा दीनदार है उससे शादी करो, माल देख के खूबसूरती देख के बड़ा ख़ानदान देख के शादी नहीं कर लेना। लेकिन कोई लड़के मालदार भी है, दीनदार भी है, पैसा भी है, खूबसूरत भी, अल्हम्दुलिल्लाह सब अल्लाह की नियामत है, एक ही चीज़ है तो दीनदारी। कभी ज़िंदगी में तुमको पछतावा नहीं होगा दौलत दे के किए, ये खूबसूरती दे के, सब ख़त्म होने वाली चीज़ें हैं, दीन हमेशा बाकी रहता है। इसलिए लड़कों को चाहिए कि दीनी रिश्ता हमेशा तलाश करें, इसका ख्याल करें। रिश्ता जब किसी का हुआ इस्तिखारा करना चाहिए, लड़के को भी लड़के को भी, ये रिश्ता अल्लाह मेरे लिए मुनासिब है क्या, तब इत्मीनान हो गया हाँ एक मुनासिब है, तो फिर रिश्ता आगे बढ़ा। तो मंगनी होती है उसको कहते हैं, रिश्ता मांगने को मंगनी कहते हैं, यानी मांगना, रिश्ता मांगना। लड़की के लिए रिश्ता लड़के का मांगते हैं, लड़के के लिए लड़की का रिश्ता मांगते हैं, ये जायज़ है, होना चाहिए। लेकिन उसके लिए कोई फंक्शन रखना, कोई दावत करना, कुछ ऐलान करना, कुछ हाल बुक करना, ये सब बिदअत है, खुराफात है और नाजायज़ चीज़ है। शादी का मतलब यही हुआ कि सब मंगनी। लड़का खुद जाके कह सकता मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ, कर सकता है जी, बहुत अच्छा है, कोई बात नहीं। लड़के का बाप भी कह सकता है भाई मेरी बच्ची है तुम शादी कर लो, यही मंगनी है, उसके अलावा कुछ नहीं। हाँ दो चार आदमी बैठ कर कब रखें भाई, फला दिन रख लें, बहुत अच्छा कोई बात नहीं। ये गलत बात ऐसा होती है कि जब कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चे बच्चियाँ उनको नहीं मालूम, मंगनी होती है तो समझते हैं कि अब हमारा रिश्ता हो गया, बात करेंगे, मिलेंगे, फ़ोन करेंगे, फलां जगह पार्टी को चले जाएंगे, फलां, हराम है जी। जब तक निकाह नहीं हुआ उस लड़की से बात करना, मिलना जुलना, फ़ोन करना, उनको दावत देना, सब हराम है। ये समझदार से मंगनी तो हो गई ना, नहीं जी मंगनी हुई है, अभी कुछ नहीं हुआ है ना, कल बदल भी सकते, नहीं भाई नहीं, नहीं चाहिए आपका रिश्ता, तो इसलिए इसका ख्याल कीजिए। हमारे यहाँ एक मुसीबत बहुत बड़ी हुई मंगनी में और शादी में, ज़्यादा मुद्दत रख देते हैं ना, इसी ही था बात करते रहते हैं। उस ज़माने में तो बात करने की कोई सूरत नहीं, अब तो बिस्तर पर जाते हैं तो बस कान में लगा के सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने की तरह बात करते ही रहते हैं, उससे वो भी बात करते रहती है, किसी को मालूम नहीं। हाँ ऐसे ये हराम है, नाजायज़ है, तो शादी होनी चाहिए। शादी के बाद होता ये है, शादी में क्या होना चाहिए, शादी में होना चाहिए दुल्हा दुल्हन की रजामंदी, ये गवाह होना चाहिए, गवाह, ये दो गवाह होना चाहिए। दो गवाह का मतलब होता है कोई भी दो मुसलमान गवाह हो गए, गवाही किस चीज़ की, लड़के ने इस लड़की से इतने महर पर शादी करने को मंजूर किया, वो गवाही। लड़की से जाकर नहीं पूछना तुम्हारी शादी होने वाली है,
मंजूरी देती हो क्या? अरे लड़की क्यों मंजूरी देगी जी, उसको क्या ताल्लुक है? लड़का मस्जिद में जो पूछते वो, अब मस्जिद की बात आई तो मस्जिद में निकाह कर सकते क्या, मस्जिद में शादी रख सकते क्या? ये बड़ा मसला है भाई। शेख हुसैन रहमतुल्लाह अलैह अल्बानी साहब शौकानी कहते हैं मस्जिद में शादी नहीं रखना। ये क्या मस्जिद में शादी रखते हैं, कौन सा जिक्रुल्ला है? यहाँ तो मस्जिद में नमाज पढ़ना है, कुरान पढ़ना है, जिक्र अजकार करना है, मस्जिद में शादी क्या रखते जी? नहीं रखना। कुछ उलमा इजाज़त दिए हैं, मैं इनकी बात बोल रहा हूँ जो तीन उलमा का नाम लिया, उन्होंने कहा शादी नहीं रखना, मस्जिद में शादी रखते हैं, सब उछलते कूदते, कोई तहतुल मस्जिद पढ़ता नहीं और सब गले मिलते रहते हैं, फलां करते रहे, खाते रहते हैं, तो ये क्या मस्जिद, क्या कोई स्टेडियम है क्या, यहाँ रखते हैं मस्जिद, देखो ऐसा। बहरहाल शादी हो जाती है ना, शादी होने के बाद उनसे पूछ ले अब हलाल हो गई वो लड़की, अब वो लड़की उससे बात करो जो भी चाहे करो, अल्हम्दुलिल्लाह सब आपके लिए जायज़ है, दावत करना जायज़ है क्या निकाह की? सुबह तो कुछ भी नहीं है, कोई खुशी से खिलाता है किसी की वो मुरबत मुलाजे के बगैर अपने से खिलाता है, जायज़ है। मालूम यह हुआ कि नहीं, लड़के वालों ने कहा नहीं इतने आदमी को खिलाना, वैसी दावत में जाना नहीं चाहिए, वो जायज़ नाजायज़ दावत है, ज़बरदस्ती की दावत है। तो शादी की दावत का सबूत नहीं है, कोई करना चाहे तो हम उसको हराम नाजायज़ बिदत नहीं बोल सकते। हाँ वलीमा करना चाहिए, वलीमा के लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया औली वलो बिशात अब्दुर्रहमान मियाँ से कहा अच्छी तुम मालदार आदमी हो, बकरी काटो लोगों को खिलाओ। हाँ इससे मालूम है कि वलीमा तो ज़रूरी है, लेकिन वलीमा कब करना चाहिए? शादी हो गई वलीमा हो गया, 12 बजे निकाह हुआ, 1 बजे वलीमा हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह जायज़ है। नहीं दूसरे दिन तीसरे दिन, कोई ज़रूरी नहीं है जी, उसी वक्त सब एक ही साथ ख़त्म हो गया। हमारे पास वक्त इतना है कि शादी के लिए भी वक्त है, वलीमे के लिए भी वक्त है और किसी दावत के लिए, इतना वक्त ज़ाय करेंगे क्या फर्क जी? बेहतर यह है कि सब शादी के साथ वलीमा हो जाए, निकाह के साथ वलीमा हो गई, ये बेहतर है, सबसे अच्छा है और आम तौर पर आजकल वैसे होने लगा है, लिहाजा इसका भी हमको ख्याल करना चाहिए। तो यहाँ रजा शादी के अंदर क्या ज़रूरी बताया, दोनों की रजामंदी दुल्हा दुल्हन की, वली जो लड़की का वली है, वली का मतलब यह कि गार्डियन जिसको बोलते हैं, बाप है, चचा है, दादा है, ये लोग, कोई उसकी रजामंदी चाहिए, दो गवाह चाहिए, महर चाहिए। महर कोई भी चीज़ हलाल चीज़ दे सकते हैं, कोई खाना दे, कोई मुर्गी दे, कोई बकरा दे, कोई कमरा दे, कोई जेवर दे, सब चीज़ जायज़, हलाल चीज़ जायज़ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में खातून आके कहने लगे अल्लाह के रसूल मेरी शादी हो गई, अच्छा शादी हो गई क्या मिला तुमको महर में? कहा एक जोड़ी चप्पल बस। कहा बस तू राजी तो हम भी राजी हैं, देखिए जायज़ तो निकाह हो गया ना। अब दुल्हा दुल्हन के लिए कुछ आदाब बताएं शरीयत ने, उनका ख्याल करना चाहिए। मियाँ बीवी अगर हुकूक़ के एक दूसरे के हुकूक़ का ख्याल करें तो इंशाल्लाह घरों में लड़ाई झगड़ा मार पीट गाली गलौज कुछ नहीं होती है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर शौहरों को हुक्म दिया मियाँ बीवी का रिश्ता जितना कुरान मजीद में बयान किया गया उतना रिश्ता दूसरों का बयान नहीं किया गया, उनके अहकाम जितने बयान किए गए दूसरे रिश्तेदारों के हुकूक़ उतने बयान नहीं किए गए। अल्लाह ने फरमाया वाशिरून बिलमारूफिन करी तुम नफासान तकड़ो शैयम जाल्लाफ़ी खैरन कतीरा, बीवियों के साथ अच्छा सलूक करो, अच्छा सलूक करो बीवियों के साथ। अल्लाह अकबर, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी बीवियाँ थी, कितना अच्छा सलूक करते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब के साथ एक साथ सलूक करते थे, किसी बीवी को आपसे कभी शिकायत नहीं थी, सब आपसे राजी थे। आशिरून बिलमारूफ, बीवियों के साथ अच्छे से अच्छा सलूक करना, अच्छी गुफ्तगू करना, अच्छा खिलाना, अच्छा पिलाना, अच्छा उसको रखना, उसे हमेशा खुश रहना, उसको खुश करने की कोशिश करना, हर जायज़ काम उसके साथ होना चाहिए, उसका बीवी का बहुत ज़्यादा ख्याल करना चाहिए, शौहर को कभी उसको ना मारे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अकमलुल मुमिनीन ईमानन ईमानन अहसनुहुम खुलुकन व खैरुकुम खैरुकुम ले अहलिही व ना खैरुकुम ले अहलिही, बेहतरीन मुसलमान वो है जिसके अखलाक अच्छे हों और बेहतरीन मुसलमान वो है जिसकी बीवी खुश हो। मुझे देखो सारी बीवियाँ मुझसे खुश हैं। फिर अल्लाह के रसूल ने भी फरमाया अगर कभी तुमको बीवी से नाराज़ हो जाओ ला तसरीफ बचा, कल्ले पर नहीं मारना चेहरे पर बीवी के, हाँ वला तो कब्य मार के उसका हाथ बात नहीं तोड़ देना,
वला तहजुरिल्ला फिल बैत, अगर कभी बीवी से नाराज गए तो घर में रखना, चले जाते रही माँ को, तेरे माँ के घर निकल जा घर से। अरे क्यों निकलेगी जी, वो तो यहीं रहेगी ना, अल्लाह कहता है रहो घर में, और तुम कहते हो बाहर जाओ, मैं नहीं जाऊँगी। तो बीवियों के साथ अच्छे से अच्छा सलूक करना। कितना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीवियों का ख्याल करते थे, हदीसें बहुत हैं। एक मरतबे गजवे से वापस आ रहे जिहाद से, सहाबे कराम आ रहे थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से कहा ज़रा आगे बढ़ो जी, तुम लोग आगे बढ़ो। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा आपके साथ थी। जब दूर चले गए तो कहा नबी करीम ने आयशा से, दोनों दौड़ेंगे, कौन फर्स्ट आते देखेंगे। हाँ अल्लाह के रसूल तैयार हो, दौड़े दोनों। अल्लाह के रसूल भी दौड़े, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा दौड़े, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा जीत गई, नबी करीम हार गए। अच्छा, अल्लाह के रसूल ने इस बात को याद रखा। एक और मरतबा इसे मौका हुआ, सब जिहाद से वापस आ रहे थे, सहाबा से कहा आगे बढ़ो भाई, आगे बढ़ो, तुम लोग आगे बढ़ो। चले गए, कहा आयशा आज मुकाबला करें। हाँ अल्लाह के रसूल तैयार। फिर दौड़े, अल्लाह के रसूल आगे चले। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ज़रा मोटी हो गई थी, पीछे हो गए, कहा तिलका भी तिलका। आयशा बराबर हो गया दोनों का गेम, हाँ न तू जीती न मैं जीती। इतना ख्याल करते थे जी, आजकल मौली साहब अगर बैडमिंटन अपनी बीवी के साथ खेलेंगे तो पूरा इश्तिहार लग जाएगा पूना में। एक मॉडर्न मौलवी आया हुआ है जो बीवी के साथ बैडमिंटन खेलता है, एक मॉडर्न बीवी मौलवी आया है, इमाम आया है हमारी मस्जिद में, जो अपनी बीवी को ले जाकर फला जगह तफरी कराया। अल्लाह अकबर। अल्लाह के रसूल को देखो जी कैसे हैं, हमारे नबी कितना ख्याल करते थे बीवियों का। तो ख्याल करना चाहिए शौहर को बीवियों का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि अल्लाह के रसूल हमारे ऊपर बीवियों का क्या हक़ है, जब तुम खाते हो तो वैसा उसको खिलाओ, जब तुम पहनते तो वैसा उसको पहनाओ, अच्छे से अच्छा पहनाओ, रेशम का लिबास औरत के लिए जायज़ है, जेवर जायज़ है, अच्छे कपड़े पहनाओ औरत को, औरत को पहना के देखो, अपनी बीवी को पहना के देखो। अल्लाह अकबर, कहा इसका ख्याल करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो लुक्मा तुम अपनी बीवी को खिलाते हो उसका भी अजर सवाब है। बीवी को खिलाना कितने लोगों ने किया होगा जी, ये काम पता नहीं। बीवी को लुक्मा जैसे बच्चे को खिलाते, बीवी शौहर को खिलाए और शौहर बीवी को कभी खिलाए एक लुक्मा, उससे भी अल्लाह राजी होता है। शैतान इन सब चीज़ों को देख कर भागता है, साहब इतनी मोहब्बत से ही, मैं इनको क्या लड़ाऊँगा, मैं इनको क्या लड़ाऊँगा। हदीस में आता है कि इबलीस अपना तख्त बिछाता है समंदर पर, शैतानों को बुला के कहता है जाओ जी जितना तुम लोगों को गुमराह कर सकते हो गुमराह के कल रिपोर्ट दो। शैतान सब जाते हैं शाम के वक्त, मगरिब के वक्त। इसीलिए हदीस के अंदर कहा गया कि मगरिब के वक्त जब मगरिब के लिए 10-15 मिनट हैं तो अपने बच्चों को अपने जानवरों को सड़कों पर ना छोड़ो, घर में रखो, जानवरों को बांध के रखो और बच्चों को अपने घर के अंदर रखो, बाहर मत छोड़ो। जाएंगे तो शैतान जाते आते ना उसमें शैतान कुछ भी असर डालेंगे बच्चों पर, मारेंगे करेंगे बीमार बना देंगे कुछ भी करके, बच्चे रोएंगे चिल्लाएंगे और जानवर भी सरकश हो जाएगा। इसका तो ख्याल अब कौन नहीं करता। बच्चों को घुमाने का वक्त ही मिलता है मगरिब के वक्त, जब भी बच्चों को सब लेकर सड़कों पर निकलने वाले निकलते हैं, ऐसा होता है, लेकिन अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया। आए फिर शैतान दूसरे दिन रिपोर्ट देने के लिए इबलीस को, वही तो सरदार है, तूने क्या किया। अरे साहब फलां आदमी को शराब की इतनी ख्वाहिश दिलाया, शराब पी लिया। अच्छा ठीक है जा, तूने क्या किया। अरे साहब उसको चोर बना दिया, चुराने के लिए उसको कहा। अच्छा जा तू भी ठीक है। तूने क्या किया, जिना करा, जा तू भी ठीक है। या कहेगा तू क्या किया, साहब मैं मियाँ बीवी को लड़ाता रहा यहाँ तक के तलाक बोल दिया। हाँ तू मेरा ख़ास आदमी है, आ मेरे बाजू बैठ। मियाँ बीवी को लड़ाने से शैतान इबलीस को इतनी खुशी होती है, जो भी लड़ा के आता है उसका अपना सिक्योरिटी बना लेता है। लिहाजा मियाँ बीवी को इसका ख्याल करना चाहिए, जब भी गुस्सा आए तो फौरन एक ठंडे हो जाए दूसरे गर्म रहें। कभी मियाँ को गुस्सा आ गया तो बीवी खामोश रहें, कभी बीवी गुस्सा करके चीखे तो शौहर खामोश हो जाए, यही सुलह की सूरत है। एक मौली साहब के पास गए कि साहब बड़ा लड़ाई झगड़ा होता है हम दोनों में, सास में बहू में, लेकिन शौहर में बीवी में समझिए। मौली साहब ने कहा अच्छा तावीज़ दे दीजिए। उन्होंने कहा तावीज़ ये बांध लो, ये रख लो, लेकिन शर्त यह है इस तावीज़ पर अमल करने का, जब तुम्हारे शौहर को गुस्सा आए तो 15 मिनट तक होंठ नहीं खोलना, मुंह बंद रखना, फिर उसके बाद बात करो 15 मिनट के बाद। वो गाली दिया डांटा खामोश रही, फिर वो खुद ठंडा हो गया। अब मुँह खोली, वो सब ठीक है मैंने गलती की माफ़ कीजिए, फिर उसके बाद कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ।
शौहर साहब गए, बीवी बहुत गर्म होती है, कहा उसको भी तावीज देता हूँ। कहा 15 मिनट तक बीवी गर्म, जितनी गर्म हो जाए बस होंठ बंद रखो, खोलो गए तो तावीज का असर ख़त्म हो जाएगा। तो वैसे ही रखा 15 मिनट का, होंठ भी ठीक हो गए। तो ऐसे झगड़े होते हैं, दोनों एक दूसरे पर आग बरसे तो नहीं होता, संभलना चाहिए। मियाँ बीवी में झगड़े होते हैं कभी, लेकिन उनको हिकमत अमली के साथ करना चाहिए। तो शौहर को चाहिए कि बीवी की जितनी जायज़ ज़रूरतें हैं, जितनी जायज़ ख्वाहिशें हैं, उनको पूरी करे, उसके साथ अच्छे बात करना। अल्लाह के रसूल कभी कभी किस्सा सुनाते थे हजरत आयशा को, 9 औरतों का किस्सा सुनाए, उनके शौहर कैसे थे। उनकी 9 औरतें जमा हुईं, कहा कि हम लोग अपने शौहरों का किस्सा सुनाएंगे, लेकिन शर्त ये कोई बाहर नहीं बोलना अपने बीवी का। हर आदमी अपने अपने, हर औरत अपनी बोल, मेरा शौहर ऐसा है, मेरा शौहर ऐसा है, मेरा शौहर ऐसा है। उसमें एक आदमी अपनी बीवी को इतना चाहता था, अल्लाह के जेवर दिया, फुला दिया, ये दिया, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, आयशा वो जो शौहर था ना, मैं भी तेरे वास्ते वैसा ही हूँ, ऐसे समझाया। बीवी को राज़ी करने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि साहब, अगर बीवी को ज़रा झूठ भी बोल दिया जाए तो जायज़ है। झूठ बोलना गुनाह है, लेकिन कुछ मौक़े में झूठ बोलना जायज़ भी है। तो बीवी को राज़ी करने के लिए कभी झूठ भी बोले तो कहा वो भी जायज़ है जी। कभी ऐसा होता है कि बीवी इनसे उनसे मिलती है, इधर देखो उधर, अच्छी साड़ी है क्या, इतना अच्छा जेवर है क्या, अब इसकी तनख्वाह तो है सब बेचारे की 10,000 रुपया, और कहती है साहब जेवर लाओ, वो जेवर लाओ, बार बार कहती है, कहीं गया डुप्लीकेट जेवर ला के बिल बना के ले आए 10,000-11,000 का, खा ले किसी को मत बता, पहन लिए खुश हो गए, कोई बात नहीं ना, क्या करेगा बेचारा, गुस्सा करेगा नहीं, उससे बेहतर ये कि डुप्लीकेट बना के लाओ और जेवर बिल भी ला के दे दो, देखो इतना है। हाँ जायज़ है जी। अल्लाह के रसूल ने बीवी को राज़ी रखने के लिए झूठ बोलने को भी जायज़ करार दिया। कितनी बीवी को चाहना है, कितना चाहना है, अल्लाह अकबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी मोहब्बत करते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबे नमाज के लिए निकले, मुझे बोसा दे कर गए, फिर वज़ू नहीं किए। वो आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ऐसा नहीं कहते मुझे बोसा कर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी एक बीवी को बोसा देकर जाकर नमाज पढ़ाए, अल्लाह अकबर, वज़ू नहीं टूटता बीवी को बोसा देने से। कितनी मोहब्बत रहेगी प्यारे नबी को अपनी बीवी से, बोसा देते थे, कितना देते, मियाँ बीवी मिलकर सोते थे, हैज की हालत में भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीवी के सर लपेट कर सोते थे, मिल कर सोते थे, अलबत्ता खून ना निकले, खून का दब्बा, इसका ख्याल करते थे। कितनी मोहब्बत थी, इसका ख्याल करना चाहिए ना, शौहर को बीवी का और बीवी को शौहर का ख्याल करना चाहिए। अल्लाह ताला ने शौहर को बीवी का निगहमान बनाया है। औरत के लिए जायज़ नहीं कि एक से ज़्यादा शौहरों को एक वक्त रखे, 4 शौहरों से शादी करे एक औरत, हराम है। औरत को अल्लाह ने इजाज़त दी कि साहब 4 शादियाँ कर सकता है एक साथ, 4 बीवियों को एक साथ रख सकता है, एक मर गई तो और एक किया, और एक मरी तो और एक किया, इस तरह 10-20-15 बीवियाँ भी हो जा सकती हैं, लेकिन औरत के लिए नहीं, एक शौहर ही रहेगा, इसका भी ख्याल करना चाहिए, अल्लाह ने इसकी इजाज़त दी है। अगर शौहर दूसरी शादी करना चाहते हैं तो क्या बीवी से इजाज़त लेना ज़रूरी है, कहीं इजाज़त लेना ज़रूरी नहीं। बहुत सारी औरतें ये फ़ोन करके, मेरा शौहर जो है मेरी इजाज़त के बारे शादी कर लिया, उसका निकाह हुआ क्या, हो गया ना, अल्लाह ने इजाज़त दी, तुम इजाज़त दो ना दो, अल्लाह की इजाज़त है कि तुम्हारी इजाज़त है। बीवियाँ इसको सुन के गुस्सा ना करें भाई कि मौली साहब ने इसे फतवा दे दिया, पता नहीं अब हम हमारे शौहर का क्या होगा, इंशाल्लाह कुछ नहीं होगा, अल्लाह ने लिखा होगा तो उनकी दूसरी शादी होगी, नहीं लिखा है तो नहीं होगी। तो लिहाजा ये भी ख्याल करना चाहिए। औरत मर्द शौहर का इतना हक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर हज़रत मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु ताला ने सजदा किया, पूछा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मुआज़ क्यों सजदा करना चाहते हो, कहा अल्लाह के रसूल मैंने ईरान और फारस के बादशाहों को देखा, रोम के बादशाहों को, कि उनके वज़ीर आकर सजदा करते हैं, तब तो आप दुनिया के सबसे अच्छे मखलूक हैं, बड़े मखलूक हैं, सारे नबियों के सजदा मैं करूँ, कहा नहीं करना, अगर दुनिया में मैं किसी को हुक्म देता सजदा करने का तो बीवी को हुक्म देता कि शौहर के सामने सजदा करो, शौहर को सजदा करो, लेकिन सजदा हराम है बोले, तो शौहर का इतना बड़ा हक है, इसका ख्याल करना चाहिए। मियाँ बीवी के हकूक के लिए एक बड़ी मजलिस होनी चाहिए। मुझे थोड़ा वक्त इधर भी लग गया उधर भी लग गया, तो इसमें मैं ज़्यादा नहीं बोल सका। बहरहाल अच्छे से अच्छे ताल्लुकान दोनों के होना चाहिए, इसके लिए ख्याल करना चाहिए। बीवी को चाहिए कि घर के बाहर शौहर की इजाज़त के बगैर ना निकले। शौहर का कोई पैसा बीवी हरगिज़ ख़र्च ना करे उसकी इजाज़त के बग़ैर,
इसका ख्याल करना चाहिए। शॉर्ट दे के गया पैसा और जाके जो है मार्केट में जाके ख़रीद के ले आ, ये वो इजाज़त दिया क्या शौहर, नहीं ख़रीदना चाहिए। शौहर जिस चीज़ की इजाज़त दिया उतना ही ख़रीदना चाहिए, वैसे ही रहना, जिसके माल को ज़ायद कर नहीं करना चाहिए। फसालिहात हाफिदातुन्निल्गैबी बिमाहफिज़िल्लाह, ऐसा अल्लाह ने कहा कि सब नेक औरतें वो हैं जो अपने शौहर के माल की और उसके इज़्ज़त आबरू की सबकी हिफाजत करती रहती हैं। बहुत सारे अहकाम अल्लाह के रसूल ने बताए। लिहाजा कहने का मतलब है आजकल तलाक़ वगैरह ज़्यादा होने लगी, इसकी वजह यह है कि सब देखते हैं, टीवी देखा, फिल्म देखा, फलां देखा, वो चाहते हैं कि मेरी बीवी भी वैसी ही बन जाए, एक्ट्रेस बन जाए, एक्टर बन जाए मेरा शौहर। ये इसकी वजह से अल्लाह के रसूल ने कहा अजनबी औरतों को मत देखो, अजनबी मर्दों को मत देखो। उसमें यह भी हिकमत है, सब देखने के बाद अपना शौहर बहुत मामूली, अपनी शौहर अपनी बीवी बहुत मामूली होती है। बीवी का ख्याल भी है शौहर के लिए बनाव सिंगार करें, जैसी भी हो वो 40 साल के 50 साल के, बीवी को चाहिए कि शौहर के लिए बनाव सिंगार करे, ये ज़रूरी है। और शौहर के लिए ज़रूरी है कि बनाव सिंगार के लिए पैसा दे, होना चाहिए। वो अपने वो 25 साल होने के बाद भी मालूम है कि आज की दुल्हन है, वरना तो शौहर के दिल को बिगाड़ देता है शैतान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जिहाद से आते थे तो फ़ौरन घर को नहीं जाते थे, साहबा से कहते नहीं जी कोई नहीं जाना घर को, पहले ऐलान भेजो कि हम लोग आ चुके हैं, ताकि औरतें बंसी भर लें, अच्छे कपड़े पहन लें, बनाव सिंगार कर लें, तब हम जाएंगे। अचानक गए तो पता नहीं किस बीवी को क्या होगा, महिले कुचले कुचले कपड़े देखे नफरत पैदा होगी। कितना ख्याल करते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इब्ने अब्बास कहते हैं मेरी बीवी मेरे लिए बनाव सिंगार करती है और मैं मेरी बीवी के लिए बनाव सिंगार करता हूँ। हाँ सब के तो बहुत सारी हदीसें हैं मियाँ बीवी के ताल्लुकात के लिए, उनको पढ़ेंगे दिल खुश हो जाएगा कि इस्लाम की इतनी बातें हैं उसने माशरात के लिए सलूक करने की। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको सही तरीके से नमाज़ पढ़ने की तौफीक दे, हलाल रोज़ी खाने की तौफीक दे, गलत चीज़ों के खाने से अल्लाह बचाए। अल्लाह ताला मियाँ बीवी को, सारे मुसलमान शोहरों को बीवियों को अल्लाह खुश रखे, आपस का साथ प्यार मोहब्बत के साथ रखे, बच्चे हों तो उनको भी इस्लामी तरबियत अल्लाह ताला नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमको सुकून इत्मीनान की ज़िंदगी नसीब फरमाए, दीन की बातों को सुनने का शौक़ हमारे दिलों के अंदर पैदा करें, उन पर अमल करने का भी अल्लाह ताला हमको शौक़ नसीब फरमाए। अक़ुलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु غفور رحيم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك